अमेरिका और रूस के बीच प्रस्तावित शिखर वार्ता में फिलहाल देरी हो चुकी है। इस बीच रूस ने बड़े पैमाने पर परमाणु युद्ध की ड्रिल शुरू कर दी है। क्रेमलिन ने बताया कि इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स लैंड सबमरीन और एयरक्राफ्ट से दागी गई, जिसकी अमेरिका पर पहुंचने की क्षमता है। TU-22M3 बॉम्बर विमानों ने बैलिस्टिक सी में उड़ान भरी, जिन पर नाटो विमानों की नजर थी। इस समय स्वीडन ने यूक्रेन को ग्रिपेन फ्लाइट्स जेट देने की योजना बनाई है। व्हाइट हाउस में स्पष्ट किया गया कि ट्रंप फिलहाल पुतिन से नहीं मिलेंगे और शिखर वार्ता रद्द नहीं हुई। वार्ता में देरी मुख्य रूप से रूस की पुरानी शर्तों और ट्रंप की एशिया यात्रा के कारण है।